आप लोग सब कैसे हो। विजय किचन में स्वागत है। मैं आप लोग के साथ एक काढ़ा का रेसिपी शेयर कर रही हूँ। चलिए हम इंग्रेडिएंट के उधर चलते हैं। आधा कप धनिया, अक्खा धनिया और पाव कप जीरा, 2 टेबलस्पून काला मिरी, 1 चम्मच बड़ी सौंफ जो हम लोग पान में डालते हैं वो, और 1 इंच दालचीनी, उसको मैंने तोड़ के रखा है, 6 इलायची, 10 काला मिरी, 10 ये लवंग इंग्रेडिएंट है। इसको हमें अभी फ्राई कर लेना है। मैं गैस ऑन कर रही हूँ। पहले हमें इसमें धनिया डालना है, आधा कप। लो फ्लेम में ही भुनना है हमें। लो फ्लेम में भुनना है। इसमें पाव कप जीरा डालना है, 2 टेबलस्पून काला मिरी, 1 टेबलस्पून सौंफ, और जो 6 इलायची, 1 इंच दालचीनी, 10 लवंग। इसे हमें स्लो फ्लेम में उसका अरोमा आने तक भुनना है हमें। इसे स्लो ही फ्लेम में भुनना है, नहीं तो ये जलने का डर रहता है और उसका स्वाद पूरा बिगड़ जाएगा। और ये जो काढ़ा है इसे हम इम्यूनिटी सिस्टम बहुत अच्छा होता है एक काढ़े में हमें। और समझो अभी कोरोना चल रहा है, कोरोना में हमें कोई दवा तो अभी तक नहीं मिला है। हमें ये काढ़ा के रूप में ही हमें इस्तेमाल करके अपने को सेहतमंद रखना है। और अपने पास भी अगर आसपास कोरोना भटक भी गया है तो हमें ये काढ़ा उससे लड़ने के लिए मदद मिलता है हमें। और इसमें हमें गले का खराश भी नहीं होता है। इसमें सर्दी खांसी सबके लिए चलता है। ये बहुत ही अच्छा काढ़ा है ये। इसे हम बना के 1-2 महीना हम स्टोर करके रख सकते हैं। ये मैंने मात्रा दी है, इससे ज़्यादा भी आप मेरे ही क्वांटिटी में ले लीजिए और उतना ही मात्रा में आपको लेना है। और उससे बढ़ा भी सकते हो, यही क्वांटिटी में आप थोड़ा डबल भी ले सकते हो। और ज़्यादा ख़राब नहीं होता है। 2 महीने तक आप रखो। अगर फ्रिज में रखोगे तो ख़राब नहीं होगा 6 महीने तक आप। ये अभी हम ठंडा कर लिया है। अभी इसे हमें पीसना है, एकदम बारीक पाउडर बनाना है। मैं आपको पाउडर बना के बताती हूँ। ग्राइंड करने के लिए, पाउडर बनाने के लिए रखा है मिक्सर में। ग्राइंड करने का बताती हूँ आपको। फाइन पाउडर बनाना है हमें, एकदम बारीक पाउडर। मैं आपको बारीक पाउडर बना के बताती हूँ है, देखिए। और इसमें हमें ऐड करना है आधा चम्मच हल्दी, और आधा चम्मच जिंजर पाउडर इसमें ऐड करके वापस हमें ग्राइंड कर लेना है। इसमें वापस ग्राइंड करके मैं आपको बताती हूँ। काढ़ा बनाने की विधि बता रही हूँ। इसके लिए हमें 2.5 कप पानी लेना है। 1 कप, ये 2 कप, ये 2.5 कप हो गया। और इसमें हमें 3 टेबलस्पून भर के हमें ये काढ़ा का आपने जो पाउडर बनाया है ये डालना है। और इसमें हमें स्वाद अनुसार गुड़ लेना है। ये देखिए मैंने स्वाद अनुसार गुड़ भी डाला है इसमें। और इसे हमें गैस ऑन करके बॉईल होने देना है। मैंने गैस ऑन किया है, फिर बॉईल करने के लिए रख रहे हैं हम। इसे 5 से 7 मिनट बॉईल करें। काढ़ा अभी उबल गया है, 5 से 7 मिनट हो गया है। मैं अभी आपको छान के बताती हूँ। अभी ये काढ़ा को छान के हम बता रहे हैं आपको। ये देखिए कितना अच्छा यमी दिख रहा है और पीने में बहुत टेस्टी लगता है ये। और गले के लिए तो रामबाण दवा है ये आपका। देख लीजिए, ये आपको रात को आप जब पीकर सोएंगे तो बहुत अच्छा गला साफ़ हो जाएगा। सुबह उठने के टाइम आप ये थोड़ा आप ले लो इतना। देखो मैंने छान के आपको बताया है, देख लीजिए कितना अच्छा दिख रहा है। आप ये बनाइए और आपके फैमिली को
ये काढ़ा बना के पिलाइए। यहाँ तक वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।